आज हम मार्केट में मौजूद ट्रू मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग सिर्फ रिव्यू करेंगे। और वो कीबोर्ड है Zeekrit K820L मैकेनिकल कीबोर्ड, जो कि एक कोरियन ब्रांड ने बनाया है। अनबॉक्सिंग ना करने की वजह यह है कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड मुझे विदाउट बॉक्स ही रिसीव हुआ है, क्योंकि इसकी अवेलेबिलिटी बहुत ही लिमिटेड स्टोर्स के ऊपर है। मगर इंटरनेशनली ये मैकेनिकल कीबोर्ड अमेजोन के ऊपर भी अवेलेबल है। इस मैकेनिकल कीबोर्ड के दो कलर वेरिएंट्स, ब्लैक और सिल्वर व्हाइट, और इस वीडियो के लिए हमने ट्रेडिशनल ब्लैक हार्डवेयर से हटकर सिल्वर व्हाइट कीबोर्ड को चूज किया है। एट फर्स्ट कीबोर्ड सिल्वर व्हाइट नीट लुक्स के साथ है, जिसके साथ रिस्ट रेस्ट सपोर्ट बिल्ट इन है। कीबोर्ड पर टोटल 104 मैकेनिकल कीज हैं जो बैकलाइट के साथ हैं। बैक ऑफ द कीबोर्ड पर हाइट एडजस्टमेंट के लिए रबर पैडेड फुट दिए हुए हैं ताकि कीबोर्ड यूज करते वक्त सरफेस पर स्लिप ना हो। इसके अलावा टोटल 6 रबर पैड्स हैं। हाइट एडजस्टमेंट इस तरह डिजाइन की गई है कि कीबोर्ड पर मौजूद रिस्ट रेस्ट के साथ कंफर्टेबल एक्सपीरियंस मिले। इस मैकेनिकल कीबोर्ड के ऊपर बहुत ही हैंडी शॉर्टकट्स दिए हुए हैं, जिससे इस कीबोर्ड की प्रोडक्टिविटी और वैल्यू दोनों ही इंक्रीज होती है, जिनको एक्टिवेट करने के लिए फंक्शन प्लस F1 to F11 कीज प्रेस करनी पड़ती हैं, और जिनमें शामिल हैं कंप्यूटर ड्राइव ओपनिंग, वेब ब्राउजर, मीडिया प्लेयर, ईमेल्स और कैलकुलेटर के अलावा मल्टीमीडिया फंक्शन जैसे फॉरवर्ड, पॉज, रिज्यूम शामिल हैं। वैसे देखा जाए तो इन शॉर्टकट्स को अक्सर इग्नोर किया जाता है, मगर इनके सही इस्तेमाल से काफ़ी टाइम स्पेशली ऑफिस वर्क में सेव किया जा सकता है। जहां फीचर्स की बात की, वहां मैकेनिकल कीबोर्ड के मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्किंग पार्ट मैकेनिकल स्विचेस की बात करते हैं तो कीबोर्ड में ऑटिमो ब्लू स्विचेस हैं, जिसका मतलब ये कि की प्रेस पर नोटिसेबल टैक्टाइल और ऑडिबल फीडबैक मिलेगा। इन स्विचेस को डिटेल से एक्सप्लेन करूं तो ये ओरिजिनल चेरी MX स्विचेस जो बहुत से टॉप लाइन गेमिंग कीबोर्ड कंपनी जैसे रेजर, कोर्सेयर, स्टील सीरीज वगैरह यूज करते हैं, उनका क्लोन वेरिएंट है। इसीलिए मोस्ट बजट कीबोर्ड्स में यही स्विचेस ही यूज किए जाते हैं। इन जनरल यूज़ ओरिजिनल चेरी MX से फ़र्क बताना बहुत मुश्किल है, और इन स्विचेस को गेमिंग और टाइपिंग के लिए डिसेंट समझा जाता है, क्योंकि इनको प्रेस करने के लिए 60G फोर्स और 4 मिलीमीटर ट्रैवल डिस्टेंस है। इसका मतलब की पर 60G फोर्स अप्लाई होगी तो की 4 मिलीमीटर प्रेस होने पर ही सिग्नल प्रोड्यूस होगा, जिससे एक्सीडेंटल बटन प्रेस बहुत कम हो जाता है। प्रैक्टिकली स्पीकिंग रेजर ब्लैक विडो अल्टीमेट में लगे चेरी MX स्विचेस जैसी ही फील आती है, और कोई खास डिफरेंस फील नहीं होता। और गेमिंग करते वक्त कीज रिस्पॉन्सिव और कोई डिले फील नहीं होता। जाहिर है हम यहाँ मिली सेकेंड की बात कर रहे हैं, तो कीबोर्ड का रिस्पॉन्स टाइम मेरे पर्सनल यूज रेजर ब्लैक विडो से कुछ खास डिफरेंस नहीं है। अब उस टेस्ट की तरफ जाते हैं जिसका वेट मेरे काफी दोस्त कर रहे होंगे, और वो है साउंड टेस्ट। अब इस कीबोर्ड के बैकलाइट की बात करें तो कि इसमें 5 कलर लाइट्स के अलावा रिस्ट रेस्ट पर रेड LED लाइट दी गई है। फर्स्ट टाइम कीबोर्ड को प्लग इन करने पर LED लाइट सीरीज में सारी कीज को एलिमिनेट करती हैं। लाइट इफेक्ट्स का कंट्रोल कीबोर्ड के ऊपर ही दिया गया है, जिसके लिए कोई एडिशनल सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड नहीं है। इसके 4 डिफरेंट लाइट इफेक्ट हैं, जिन्हें फंक्शन प्लस F12 से चेंज कर सकते हैं। लाइट देखने में काफी हार्श है और दूसरे ब्रांड के कंपैरिजन इंफीरियर लगती है। फर्स्ट इफेक्ट में WSAD, एंटर और एरो कीज इल्यूमिनेट होती हैं। सेकंड इफेक्ट में टैब, कैप्स, शिफ्ट, कंट्रोल, आल्ट और नंबर कीज, जबकि थर्ड इफेक्ट में फंक्शन प्लस F12 प्रेस करने पर सिर्फ वही कीज एलिमिनेट होंगी जो प्रेस की जाएंगी। और लास्ट में सॉलिड लाइट इफेक्ट हैं। इसके अलावा बैक लाइट स्विच ऑफ भी की जा सकती है। फंक्शन की प्लस अप या डाउन एरो कीज के साथ बैकलाइट की ब्राइटनेस इंक्रीज या डिक्रीज भी की जा सकती है। रिस्ट रेस्ट की रेड LED लाइट का कंट्रोल फंक्शन प्लस पॉज बटन से कर सकते हैं। इस मैकेनिकल कीबोर्ड के अंदर गेमिंग फीचर जिस तरह विंडोज कीज को ऑफ या ऑन करने की ऑप्शन मौजूद है, ताकि इंटेंस गेमिंग सेशन के अंदर एक्सीडेंटली विंडोज कीज प्रेस ना हो जाए। और इसके अलावा फंक्शन प्लस W की प्रेस करके WSAD कीज को एरो कीज पर शिफ्ट कर सकते हैं, जो स्पेशली रेसिंग गेम्स के अंदर लेफ्ट हैंडेड या राइट हैंडेड गेमर्स के लिए बहुत ही यूजफुल शॉर्टकट है। एन की रोल ओवर के अंदर ये मैकेनिकल कीबोर्ड इंप्रेसिवली ऑल की रोल ओवर प्रोवाइड करता है, जिसका मतलब ये कि अगर आप कीबोर्ड की सारी कीज एट अ टाइम भी प्रेस कर दें तो सारी कीज का इफेक्ट रजिस्टर होगा।
प्रैक्टिकली ऐसा करना इम्पॉसिबल है, मगर फिर भी बहुत सी ऐसी गेम्स हैं जिनके अंदर एट अ टाइम मल्टीपल कीज प्रेस करनी पड़ती हैं। ऐसी गेम्स के अंदर इस कीबोर्ड के ऊपर आपको कोई मसला नहीं होगा। दोस्तों, इस प्राइस रेंज के मैकेनिकल कीबोर्ड के अपने प्रोज एंड कॉन जरूर हैं, जिस तरह एक्सीलेंट मैकेनिकल स्विचेस, सॉलिड बिल्ड डिजाइन के साथ मल्टीमीडिया शॉर्टकट्स और ऑल की रोल ओवर, मगर उसी जगह पुअर बैक लाइट, नो मैक्रोज और सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी शामिल हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, अब इस कीबोर्ड की प्राइस की बात करें तो अमेजोन के ऊपर ये तकरीबन $80 के ऊपर अवेलेबल है, मगर पाकिस्तान में मुझे ये 3750 रुपए में मिला। अगर प्राइस को देखें तो मेरे लिहाज से इन फीचर्स के साथ प्राइस टोटली जस्टिफाइड है। एंड अगेन थैंक्स टू माय ऑसम व्यूवर्स जिन्होंने मुझे ये मैकेनिकल कीबोर्ड व्यू और टेस्ट के लिए रिकमेंड किया। कीबोर्ड बाय करने के लिंक्स मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर ऐड कर दिए हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें और मोस्ट इंपॉर्टेंट इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मजीद वीडियोस में आप सबसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज।